एक गरीब बंदर सड़क पर एक कटोरा लेकर भीख मांग रहा था। वह हर किसी के पास जाता और मदद की गुहार लगाता, लेकिन कोई भी उसे कुछ नहीं देता। आखिरकार वह थककर एक पेड़ के नीचे बैठकर रोने लगता। तभी एक दयालु व्यक्ति वहां से गुजरता है। उसने बंदर की हालत देखी और उसकी मदद के लिए उसे ढेर सारे पैसे दे दिए। बंदर खुशी खुशी उछलता हुआ एक दुकान पर जाता है। वहां से वह केले का एक बड़ा गुच्छा खरीदता है और बड़े मजे से उन्हें खाने लगता है। लेकिन जैसे ही बंदर केले खत्म करता है, वह फिर से रोने लगता है। क्यों? क्योंकि आपने अभी तक चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है।